Welcome back, students. How are you? I hope you all are fine. Today we are going to learn about English subject and our topic name is The Ugly Duckling. Now first look at the topic name The Ugly Duckling. Ugly means ganda. Duckling means ducks have small children called duckling. जो डक के छोटे छोटे बच्चे होते हैं उसे डकलिंग कहते हैं. Look at the first paragraph. Mother duck was really proud of 6 new ducklings. They were soft, fluffy and yellow. Such a fine little ducklings. But the 7th one was very different. It was a bigger and its feathers were grey and shaggy. It looked so ugly. फर्स्ट पैराग्राफ में बताया है जो मदर डक है वो बहुत ही प्राउड करती है अपने 6 डकलिंग्स पे. जो उनके चिल्ड्रंस है, जो उनके बच्चे हैं, वो उस पर बहुत ही प्राउड करती है क्योंकि वो बहुत ही सॉफ्ट है, फ्लफ़ी एंड येलो. फ्लफ़ी मीन्स होता है दैट लुक्स आर फील वेरी सॉफ्ट एंड लाइट. मतलब वो दिखने में बहुत ही लाइट है और बहुत ही सॉफ्ट है. अगर हम उसे हाथ लगा के छुएंगे तो बहुत ही कोमल और हल्का महसूस होता है. एंड येलो, उसका जो कलर है वो येलो है. सच फाइन लिटिल डकलिंग्स. रियली बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही अच्छे हैं उनके डकलिंग्स जो 6 हैं. बट द 7th वन वॉज अ वेरी डिफरेंट. लेकिन जो 7th वाला है वो सबसे अलग है. It was bigger and its feathers were grey and shaggy. वो मतलब दिखने में बहुत ही बड़ा है. feather मीन्स होता है जो उनके पंख होते हैं. feathers उसे कहते हैं. जो उसके पंख है बहुत ही बड़ा है एंड उसका जो कलर है वो ग्रे है. एंड shaggy मीन्स होता है covered with long thick untidy hair. मतलब उसके लंबे घने बाल होते हैं और बहुत ही गंदे हैं. इट लुक्स सो अगली. मतलब वो दिखने में बहुत ही गंदा है. ऑल द सेम मदर डक्स थॉट इट्स माई बेबी डकलिंग. शी लव इट्स डियरली. बट द अदर 6 brothers and sisters didn't like the ugly duckling. When it waddled towards them, they turned their back and ran away. जो मदर डक है वो कहती है मेरे लिए सब सेम है, इक्वल है. वो उसकी थॉट है, उसे सोचती है. इट्स माई बेबी डकलिंग. शी लव इट्स डियरली. वो जो डकली है वो सब उसकी बेबी है, सब उसके बच्चे हैं और वो बहुत ही प्यार करती है. बट द अदर 6 brothers and sister डिडंट लाइक द अगली डकलिंग. जो उसके अलग 6 भाई और बहन हैं वो बिल्कुल भी उसे पसंद नहीं करते, अगली डकलिंग को. When it's battled towards them, they turn their back and run away. Waddles towards them means होता है short step. और जैसे ही वो अगली डकलिंग जैसे ही आगे बढ़ने की कोशिश करती है, आगे जाती है अपने भाई बहन के साथ, तो दे टर्न देयर बैक्स एंड रन अवे. तो वो क्या करते हैं, वो उसके भाई बहन उससे अपना मुंह फेर के वो क्या करते, आगे बढ़ जाते हैं, चले जाते हैं. द लिटिल डकलिंग्स वुड गो फॉर अ स्विम एवरी डे टू अ लेक नियर बाय. द अगली डकलिंग वॉन्टेड टू जॉइन द अदर्स बट दे डिडंट वॉन्ट हिम. दे ऑलवेज स्विम away from him. He was left all alone. वो जो डकलिंग्स थे वो हर रोज़ क्या करते, स्विम करने के लिए जो नियर बाय में लेक होता है वो वहाँ पे जाते हैं. बट अगली डकलिंग वांटेड, जो उसकी अगली डकलिंग जो है वो अपने भाई बहन के साथ में ज्वाइन करने की बहुत कोशिश करती है. बट दे डिडंट वॉन्ट हिम. लेकिन वो ऐसा नहीं चाहते थे कि वो उनके साथ ज्वाइन हो. दे ऑलवेज स्विम अवे फ्रॉम हिम. वो उससे दूर दूर जाते थे, वो उससे दूर दूर जाके स्विम करते थे.
ही वॉज लेफ्ट ऑल अलोन, वो हमेशा क्या करता था, अकेला रह जाता था। द अगली डकलिंग swam better than the other ducklings, which did not please them at all. They teased him about his ugliness. His only friend was his mother. Other ducks told his mother, all your ducklings are smart, but this big fellow looks so different. Why he is so ugly? His mother only said, he is mine and I love him too. वो जो अगली डकलिंग था वो स्वयं सबसे अच्छा स्विमिंग करता था, अदर डकलिंग्स के हिसाब से वो सबसे अच्छा स्विम करता था, फिर भी लेकिन उसे कोई पसंद नहीं करता था। दे टेस्टेड हिम अबाउट हिज अगलीनेस, उसे सब टॉर्चर करते थे कि उसको उसकी अगलीनेस के बारे में हमेशा टॉर्चर करते थे, उसे बताते थे, चिढ़ाते थे। हिज ओनली फ्रेंड वॉज हिज मदर, वो सिर्फ फ्रेंड था अपने मदर का। अदर डक्स टोल्ड हिज मदर, अदर डक्स अपनी मम्मी से कहते हैं, ऑल योर डकलिंग्स आर स्मार्ट, मतलब आपके सारे जो भी डकलिंग्स हैं बहुत स्मार्ट है। बट दिस इज़ बिग फेलो लुक सो डिफरेंट, लेकिन ये जो है बिग फेलो है सबसे डिफरेंट क्यों है? बट दिस बिग फेलो लुक सो डिफरेंट, ये जो इतना बड़ा है ये इतना डिफरेंट क्यों है, ये सबसे अलग क्यों है? वाई इज़ ही सो अगली, ये इतना गंदा क्यों है? हिज मदर ओनली सैड, उसकी मम्मी ने कहा, ही इज़ माइन, ये मेरा है एंड मैं इसे बहुत प्यार करती हूँ। एट लास्ट, फीलिंग वेरी लोनली एंड सैड, the ugly little duckling decided to leave the lake. He made his way to the river's edge and swam away with the rivers. लास्ट में वो खुद को बहुत ही लोनली एंड सैड फील करने लगी, बहुत ही दुख फील करने लगी वो। फिर उसने लास्ट में डिसाइड किया अगली डकलिंग ने कि वो लेक को छोड़ के चली जाएगी। फिर उसने क्या किया, उसने नदी के किनारे तक अपना रास्ता बनाया और अपनी नदियों के साथ साथ तैरकर वो दूर तक चली गई। ओके, wherever the poor duckling tried to shake shelters, he found that he was always ridiculed by others, smaller birds, animals, even human beings pocket fun at him. He became lonelier and more miserable. जो पुअर डकलिंग था वो अपना शेल्टर फाउंड कर रहा था, ढूंढ रहा था। ही फाउंड दैट ही वॉज ऑलवेज रेडिक्यूल्ड बाय अदर्स। रेडिक्यूल्ड मीन्स होता है अनकाइंडली कमेंट्स पास करना, मजाक बनाना, मजाक उड़ाना। तो जब भी वो अपने लिए शेल्टर ढूंढता था तो लोग क्या करते थे, उसका मजाक उड़ाते थे, रेडिक्यूल्ड करते थे। स्मॉलर बर्ड्स, एनिमल्स, जो स्मॉलर बर्ड्स थे, एनिमल्स थे, इवन ह्यूमन बींग भी, यहाँ तक के जो इंसान ने भी इनका मजाक उड़ाया। ही बिकम लोनलियर्स एंड मोर मिसरेबल। मिसरेबल मीन्स होता है एक्सट्रीमली सैड, बहुत ज़्यादा सैड। वो तन्हा और भी दुखी हो जाता था, क्योंकि वो तन्हा भी था और वो अगलीनेस देख के वो और भी दुखी होता था, बहुत सैड था। बाय एंड बाय ही ग्रो बिगर एंड स्ट्रोंगर, बट वेन एवर ही लुक्ड एट हिज ओन रिफ्लेक्शन ही थॉट, आई लुक सो अगली। ही वॉज अफ्रेड टू लुक एट हिज ओन रिफ्लेक्शन। ही हाइड हिमसेल्फ इफ ही सॉ एनी वन कमिंग। बाय एंड बाय, थोड़े थोड़े आहिस्ते आहिस्ते करके वो बड़ा हो गया और बड़े होने के साथ साथ वो स्ट्रॉन्ग भी हो गया। बट वेन एवर ही लुक्ड एट हिज ओन रिफ्लेक्शन, और जब भी वो अपना ओन रिफ्लेक्शन देखता, ही थॉट, वो सोचता, आई लुक सो अगली, मैं कितना गंदा हूँ। ही वॉज अफ्रेड टू लुक एट हिज ओन रिफ्लेक्शन, वो खुद का रिफ्लेक्शन देखने के लिए भी वो बहुत डरता था। ही हाइड हिमसेल्फ इफ़ ही सॉ एनीवन कमिंग, वो अपने आप को छुपाता था। कोई भी अगर जैसे कोई सामने आ रहा होता
तो अपने आप को हाइड करता। One day, when he was hiding among the reeds, he saw a flock of graceful white swans swim past. They were the most beautiful birds he had ever seen. How wonderful to be like them, he said to himself. एक दिन की बात है, वो अपने आप को हाइड कर रहा था। रीड्स मतलब होता है टॉल ग्रास, जो बड़े बड़े ग्रास होते हैं रिवर्स और लेक के पास जो टॉल ग्रास होते हैं, वो वहाँ पर अपने आप को हाइड कर रहा था, छुपा रहा था। ही saw a flock of graceful white swan swim past. उसने देखा कि जो स्वैन्स है वो स्विम कर रहे हैं अपने ग्रुप के साथ। दे वेर द मोस्ट ब्यूटीफुल बर्ड ही हैड एवर सीन। इतने अच्छे बर्ड्स, इतने अच्छे ब्यूटीफुल बर्ड्स थे, वो उसे देख रहा था। हाउ वंडरफुल टू बी लाइक दैम, कितने खूबसूरत है अगर मैं भी ऐसा होता। ही सेड टू हिमसेल्फ, वो खुद से कहता है। देन कम विंटर, द कोल्ड winds एंड स्नो, without any shelter, the poor duckling was frozen in the snow. A kind man saw him. He broke the snow and saved the duckling. The come winter season. अब विंटर सीज़न स्टार्ट हो गया है, बहुत ठंड लगती है और आइस वगैरह भी होते हैं। अब विदाउट एनी शेल्टर, बगैर घर के, द पुअर डकलिंग वॉज फ्रोजन इन द स्नो। फ्रोजन मीन्स होता है started a low temperature in order to keep in for a long time. एक जगह पर जम जाना। तो जो पुअर डकलिंग है वो स्नो में जम जाता है, क्योंकि उसके पास घर नहीं होता है, कहीं पे छुपने के लिए उसके पास जगह नहीं होती है, तो वो स्नो में क्या होता है, जम जाता है। अ काइंड मैन saw him. एक अच्छा इंसान, भला इंसान आता है, उसे देखता है। ही ब्रोक द स्नो एंड सेव द डकलिंग. वो क्या करता है, उस आइस को, उस स्नो को तोड़ देता है, और तोड़ने के बाद वो जो पुअर डकलिंग है उसकी लाइफ को सेव करता है, उसे बचा लेता है। Soon it was spring. The duckling had now gained a lot of strength. Again he found his way to the river's edge and swam further away. It was a spring. Spring means होता है the season of the year between winter the summer. The weather gets warmer and plants began to the grow. जो विंटर और समर के दरमियान का जो टाइम होता है उसे स्प्रिंग कहते हैं। द डकलिंग हैड नाउ गेन अ लॉट ऑफ स्ट्रेंथ. अब उतने समय में जो अगली डकलिंग है उसे हिम्मत भी आ जाती है, हिम्मत बढ़ जाता है उसका। अगेंस्ट ही फाउंड हिज वे टू द रिवर्स एज एंड स्वम फर्दर अवे. अब वो वापस से क्या करता है, वो फाउंड करता है। एज मतलब होता है टू मूव योर सेल्फ समथिंग या समवेयर स्लोली एंड केयरफुली, मतलब वो अपने लिए फिर से वो अपना रास्ता इख्तियार करता है, वो अपने लिए रास्ता ढूंढता है। वन फाइन मॉर्निंग व्हेन ही फ्लॉपेड हिज विंग्स अगेंस्ट हिज साइड्स, ही रोज हाई इन टू द एयर, ही फ्लो ऑन एंड until he found himself in a beautiful fragrant garden from a thicket close by. Come 3 beautiful white swans, rustling their feathers and gliding lightly over the smooth water. One morning, एक सुबह, when he flopped his wings against his sides, he rose high into the air. जब उसने अपने परों को अपने एतराफ़ से, अपने बाजू से उसने फड़फड़ाया, अपने परों को फड़फड़ाया, तब वो हवा की तरफ बढ़ने लगा। उसके बाद ही फ्लो ऑन एंड ऑन टिल ही फाउंड हिमसेल्फ इन अ ब्यूटीफुल फ्रेगरेंट गार्डन. और वो जब तक कि उड़ता रहा, जब तक कि उसको एक अच्छा ब्यूटीफुल फ्रेगरेंट खुशबूदार गार्डन नहीं मिला, तब तक कि वो उड़ता रहा ऊपर। फ्रॉम अ थिकेट क्लोज बाय. अब वहाँ पे एक थिकेट, करीब में एक झाड़ी था। कम 3 ब्यूटीफुल वाइट स्वैंस. वहाँ पे 3 वाइट स्वैंस थे
जो rustling their feathers and gliding lightly over the smooth water। वो क्या कर, rustling मतलब मेकिंग अ लाइट, उसमें से लाइट शाइन आ रहा था feathers में से, उसके पंख में से, उसके पर में से लाइट बहुत ही उसको खूबसूरत नज़र आ रहा था। ग्लाइडिंग मतलब स्मूथली वो क्या कर रहे थे, स्मूथली पानी के ऊपर वो स्मूथली क्या कर रहे थे, तैर रहे थे, स्विम कर रहे थे। The duckling remembered the lovely birds. He was afraid to meet them, but he felt a strange longing to be with them. He made up his mind to approach them, no matter how badly they treated him later on. डकलिंग रिमेंबर्ड द लवली बर्ड्स, उसे याद आता है लवली बर्ड्स के बारे में। ही वॉज अफ्रेड टू मीट दैम बट ही फेल्ट अ स्ट्रेंज लॉन्गिंग टू बी विद दैम। वो उससे डरता भी है मिलने के लिए और वो मिलना भी चाहता है। लॉन्गिंग मीन्स होता है वांटिंग समथिंग वेरी मच, मतलब ये चाहिए तो चाहिए हमें, ऐसा होता ही नहीं कोई चीज़ कि हमें ये चाहिए तो चाहिए। तो वो ये भी उसको उससे मिलना ही था, जो स्वैंस थे उससे मिलना था, लेकिन वो डर रहा था। ही मेड अप हिज माइंड टू अप्रोच दैम। अब उसने क्या किया, अपने माइंड को सेटअप किया, अप्रोच किया कि उससे अब मिलना है। नो मैटर हाउ बैडली दे ट्रीटेड हिम लेटर ऑन। ये मैटर नहीं करता है कि वो मुझसे किस तरीके से ट्रीट करते हैं, किस तरीके से बिहेव करते हैं। ओके। He swam towards the beautiful birds and bobbed his head down to the surface of water. And what did he see in the clear stream below? His own image, no longer a dark grey, ugly bird, but a graceful and wonderful swan. The other swans swam, ran, and the newcomers and welcomed him. ही स्वैम टूवर्ड्स द ब्यूटीफुल बर्ड्स एंड बॉबिट। बॉबिट मतलब होता है झुकाना। उसने जो अपनी लंबी सी जो उसकी गर्दन थी उसने क्या किया, उसे झुकाया और देखता है वो पानी में अपना सरफेस ऑफ वाटर, वो अपने पानी में अपना रिफ्लेक्शन देखता है। एंड वॉट डिड ही सी इन द क्लियर स्ट्रीम ब्लो। और वो पानी में क्या देखता है, हिज ओन इमेज, वो अपनी इमेज देखता है। नो लॉन्गर आर डार्क, ना उसके जो फैदर्स है, ना वो फैदर्स बड़े हैं, ना डार्क है, ना ग्रे है, ना ही वो गंदे दिख रहे। अगली बर्ड, अगली भी नहीं है, बट अ ग्रेसफुल एंड ब्यूटीफुल स्वैन, बल्कि वो बहुत ही खूबसूरत स्वैन दिख रहा है। द अदर स्वैन्स स्वैम अराउंड द न्यू कमर्स एंड वेलकम देम। और जो वहाँ के अदर जो स्वैन्स थे वो उसके पास आते हैं। न्यू कमर्स मतलब न्यू स्वैंस, और जो वहाँ पे जो स्वैंस थे वो उसका वेलकम करते हैं। द बर्ड दैट हैड लाइफ इन अ मिसरेबल लाइफ एज अगली डकलिंग वॉज अ स्वैन आफ्टर ऑल। ही कर्वेड हिज slender neck and the cried joyful from the depth of his heart, I never dreamed of such happiness as this while I was an ugly duckling। जो अगली डकलिंग था उसने अपनी लाइफ बहुत ही मिसरेबल लाइफ है, बहुत ही सैडली और बहुत ही परेशानी में उसने अपनी लाइफ को गुजारा था। जब वो अगली डकलिंग था, जब वो खुद को बहुत ही अगली समझता था, लोग उसे अगली कहते थे, तब उसकी लाइफ बहुत सैड थी, बहुत मिसरेबल थी। स्वैन बनने से पहले उसकी लाइफ जो थी बहुत ही मिसरेबल थी। ही कर्वेड हिज सिलेंडर नेक एंड क्राइड जॉयफुल फ्रॉम द डेप्थ ऑफ हिज हार्ट। सिलेंडर मतलब जो होता है, जो उसका नेक होती है ना, उसका जो नेक है वो बहुत ही लंबी होती है, बहुत अट्रैक्टिव होता है। तो उसने क्या किया, अपने नेक को कर्विट करके, घुमा राउंड करके वो क्राइड, रो रहा था, जॉयफुल फ्रॉम द डेप्थ ऑफ दिस हार्ट, वो बहुत ही रो रहा था दिल में। आई नेवर ड्रीम्ड ऑफ सच हैप्पीनेस एज दिस। मैंने कभी ऐसा ड्रीम नहीं देखा था, मैंने कभी ऐसा सपना नहीं देखा था कि मैं कभी खुश भी हो सकता हूँ। वाइल आई वॉज एन अगली डकलिंग, जब मैं अगली डकलिंग था तो मैंने कभी सपना नहीं देखा था कि मैं भी कभी खुश हो सकता हूँ। होप यू ऑल आर अंडरस्टूड दिस लेसन। थैंक यू सो मच।